लगातार हो रही बारिश से नदी का जल स्तर तेजी से बढ़ गया है। राजघाट स्थित लाल देवल डूबा क्षेत्र के करीब 40 गांवों से संपर्क टूट गया है। भारी बारिश के चलते नदी किनारे स्थित मंदिरें भी डूबी। नदी के दोनों तट जलमग्न हो गए। हालात को देखते हुए प्रशासन अलर्ट हो गया। घाटों पर SDRF के जवान तैनात हो गए हैं। वहीं प्रशासन ने लोगों से अपील की कि पानी से दूर रहें। Yeah.